इतने जोर से छींक क्यों आती है? जब हम छींकते हैं लगता है बॉडी ने रीस्टार्ट बटन दबा दिया, बट एक्चुअली एक सुपर फास्ट क्लीनिंग सिस्टम है। कोई डस्ट, पॉलन या इरिटेंट जब नोज के अंदर चला जाता है तो तुम्हारी नेजल लाइनिंग तुरंत सिग्नल भेजती है ब्रेन, बॉस इंट्यूटर अलर्ट। फिर ब्रेन एक्टिवेट करता है स्नीज रिफ्लेक्स और एक ही सेकंड में आछू एयर 160 किलोमीटर/आवर की स्पीड से निकलता है। ये एयर उन सब पार्टिकल्स को बाहर फेंक देती है। सो नेक्स्ट टाइम छींक आए, थैंक यू योर बॉडी, इट जस्ट क्लीन योर नोज लाइक अ प्रो। फॉलो फॉर मोर इंफॉर्मेटिव कंटेंट बायोवेदा।